आज हम फिर से नया वीडियो लेके आ गए। आज का कहानी बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है और बहुत ही भयंकर होने वाला है। और एक बात दोस्तों, अगर कोई भी हमारा वीडियो देखना स्टार्ट करते हो तो पूरा वीडियो देखना ज़रूर, लास्ट तक देखोगे तो अच्छा लगने लगेगा। अच्छा ही कहानी हम बताते हैं, ट्रू स्टोरी बताते हैं। तो अगर आप लोगों का लाइफ में कोई भी ऐसे भूतिया घटना घट चुके हैं तो हमें ज़रूर मेल करें। मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं शुरू करता हूँ मेल पढ़ना। हेलो हॉरर 1am, आप लोगों का चैनल का जो स्टोरी होते हैं बहुत ही अच्छा होते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा मेरे लाइफ में भी कुछ घटना है तो भेज देता हूँ। उससे पहले मैं एक घटना भेजता हूँ जो आज का घटना है। और ये घटना मुझे अपने पापा ने बताया, और पापा का एक पेशेंट का ये घटना है। तो पापा तो मुझे झूठ नहीं बोलेगा, तो उनका ही कहानी मैं सुनाता हूँ। बेसिकली मैं दिल्ली में रहता हूँ और मेरा पापा एक साइकियाट्रिस्ट है, डॉक्टर है। उनके पास एक पेशेंट आया था। उन्होंने ऐसे कुछ बताया। इस पेशेंट का घर जो है वो एक 15 माले का मकान है। वो पेशेंट रहता था 12 माले पे। और इस बिल्डिंग का जो बाहर का साइड है पूरा कांच का बना हुआ था। तो इसका प्रॉब्लम ये होता था, रात में जब ये जो पेशेंट है ये सोता था तो इसको अजीब अजीब कुछ सपने आते थे। मानो ऐसे कोई जानवर इसको काट रहा है, कोई जानवर उसको ऐसे नोच रहा है, और बहुत ही दर्द होता था सपने में ही। सुबह जब उठता था तो देखता था कि उसकी बॉडी में सच में जहाँ जहाँ पे भी सपने में ये जानवर उसको काटा है वही जगह पे वही वही उस जगह पे सच में सुबह उठ के देखते थे कि सच में उसी जगह पे कट है, खरोचने की मार्क है। तो इसे देख के बहुत ही डर जाता था। उसे लगता था कि शायद उसी ने खुद अपने हाथ से किया होगा, पर सपना कैसे सच हो सकता है, ऐसा सोचता था। दोस्तों ये कहानी तो बहुत ही ज़्यादा अलग है यार, क्योंकि ऐसा सुनने में बहुत कम ही मिलते हैं। तो इसके बाद इन्होंने कहा कि ऐसे ही चलते रहें 2-3 दिन ऐसे। हर रोज़ सपने में कुछ जानवर आते हैं डॉग की तरह, मतलब कि ना डॉग है ना कुछ और जानवर है। उसको पहचान ही नहीं पा रहे थे ये जो पेशेंट है। तो बहुत ही दर्दनाक बाइट पूरे शरीर में और खरोचने की दाग। तो ये चीज़ देख के ये बहुत ही घबरा गया था। तो एक दिन ऐसे ही एक रात सो रहा था, ये जो पेशेंट है ये सो रहा था। तो उन्होंने देखा कि ऐसे ही वो जानवर उसके पास आ रहा है। तो उन्होंने सोचा कि अगर मुझे सपनों में खरोच रहा है और सच में ये खरोच आ रहा है, तो अगर मैं इसको सपने में मारता हूँ तो सच में लगेगा। ऐसे सोच के, यही बात सोच के, वैसे दिमाग लगाया बंदे ने। यही बात सोच के उन्होंने बहुत ज़ोर से एक मुक्का मारा और कुछ टूटने का साउंड आया, बहुत ही ज़ोर से टूटने का साउंड आया। और जब आंखें खुले तो देखा चारों तरफ कांच जो है, ग्लास जो है बिखरा हुआ है, और वो पूरा ऐसी जगह पे पड़े हुए हैं एकदम खिड़की के पास। मतलब थोड़ी ही दूर अगर चले जाते हैं तो नीचे गिर के 12 माले से नीचे गिर के पक्का मौत हो जाता। और बहुत सारे कांच नीचे भी 12 माले से नीचे भी गिरा हुआ है। तो उस टाइम अंधेरा है, मतलब कि लगभग मिडनाइट है, रात के 12:30 बजे लगभग, ऐसे ही 12:30 होगा। तो जब उन्होंने सोचा कि नीचे अगर कांच गिरा है तो किसी पे लग भी सकता है, तो जब नीचे देखा उन्होंने
नीचे एक पेड़ था। एग्जैक्टली किस चीज़ का पेड़ था उन्होंने बताया नहीं, बोला कि पेड़ था एक। तो उस पेड़ के ऊपर जब देखा उन्होंने तो देखा एक लड़की, बहुत ही लंबी लड़की बैठे हुए हैं और उसका बाल जो है पेड़ के नीचे लटक रहा है और आंखें एकदम ब्लैक आउट, और फिर भी आंखें जल रहा है ऐसा लग रहा है। तो जब जब ये पेशेंट उसको देखा और वो जो भी चीज़ था वो भी उसके साथ आई कांटेक्ट किया, तो देख के एकदम तुरंत सेंसलेस हो गया लड़का। जो पेशेंट था सेंसलेस होकर गिर गया। और फिर सुबह जब उठा तो उसने खुद को डिस्कवर किया कि वो अपने बेड पे ही है, पर जो कांच गिरा हुआ है नीचे और उसके रूम के फ्लोर पे वो सब कुछ वैसे की वैसे ही है। तो ये सब देख के ये तो सोचा कि मुझे नहीं रहना यहाँ पे, मैं अभी कभी यहाँ से निकल जाऊँगा। और फिर उसके बाद उन्होंने आके मेरे पापा को बताया कि ये सब मेरे साथ हुआ है, और उन्होंने घर बदल लिया और अभी उनका सिचुएशन कुछ रिकवर हुआ है। और आगे क्या होते हैं पता नहीं, अगर आगे भी कुछ होंगे तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो ये था मेरा कहानी। थैंक यू भैया, आपका कहानी भेजने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे अगर कोई भी घटना है आपके पास तो आप ज़रूर मेल करिए। कोई भी अगर जो भी मेरा वीडियो देखती है सब हमें मेल कर सकते हैं या ऑडियो क्लिप भेज सकते हैं। अगर घटना पसंद है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे और आप ही की कहानी लेके। तब तक के लिए टाटा।